एवरीवन, सो कैसे हैं आप लोग। और हम फिर आ गए हैं मनाली। आप देख सकते हैं कि ये एक ब्रिज है जहाँ पे हमारा रिज़ॉर्ट है। ये रिज़ॉर्ट का नाम है सन एंड स्नो रिज़ॉर्ट, जो मेरे हस्बैंड के भाई का ही है। तो हम यहाँ फ्रीक्वेंटली आते रहते हैं। यहीं पास में एक रिवर है और ये ब्रिज है उस रिवर के ऊपर में। बट गाइस, इट वाज शेकिंग एंड आई वाज सो स्केयर्ड कि कहीं गिर ना जाए ये। बट apart from everything, look at the view, this beautiful view, the sound, river sound, everything is so beautiful and we are enjoying so much. So guys, what are you waiting for? Come and enjoy the weather. Thank you for watching my video. Subscribe my